अ, आप लोग भी कभी अकेले बैठते होंगे तो आपकी खुद की याद आती होगी। जब आप छोटे थे, सपने देखते थे, उम्मीदें पालते थे और नए नए हौसलों के साथ उड़ना चाहते थे, तो मुझे भी अपनी बहुत याद आती है। मैं शाम को बैठे सोच ही रही थी कि अचानक मेरी नज़र सूरज पर पड़ी। सूरज अपनी लालिमा के साथ ढलने को तैयार था। चंद्रमा हल्की मुस्कान के साथ अपनी आहट दे रहा था और बादल बादल अपनी ही गुस्ताखियों में व्यस्त थे। और सामने नीम के पेड़ पर चिड़ियों ने घोंसला बना रखा था। मैं उन्हें देखती जा रही थी। मैं अपनी ही बातें किए जा रही थी। ठंडी हवा मेरे गालों को छूकर अभी जा ही रही थी कि अचानक मेरी नज़र उन चिड़ियों की माँ पर पड़ी। वही उम्मीदें, वही हौसले, वही उड़ान। वो अपने बच्चों को दाना डाल रही थी। तभी मैंने देखा कि बादलों के बीच से बरखा ने दस्तक दे दी है। वो ज़मीन को छूने के लिए आतुर है और मैं अपने आप को छुपाने की कोशिश करने लगी। और इस कोशिश में मैंने सहारा लिया चिड़ियों के घोंसलों का। तभी मैंने देखा एक नन्ही बच्ची कूदते फांदते बरखा संग भीग जाना चाहती है। वो बस जी लेना चाहती है वो पल जो बीत रहे हैं। और मैं उसे देखकर मुस्कुराए जा रही हूँ और मुझे अपनी याद आ रही है। मुझे याद आ रहे हैं वो दिन जिनमें कई सपने थे, रोज पनपते थे। हम रोज़ नई उम्मीदों को कई धागों से बांधते थे, देखते थे कई सपने, बांधते थे कई उम्मीद, भरते थे कई हौसले। पंखों की उड़ान ऊंची जाती थी, हर शाम को किसी तकिए में सो जाती थी। मुझे अपनी बहुत याद आती है। मुझे याद आता है वो गांव, मुझे याद आते हैं वो खेत खलिहान, बाग बगीचे और वो बचपन के दिन जिसमें अम्मा का आंचल था, बाबा का दुलार था। मुझे अपनी ही याद आती है। मुझे याद आते हैं वो दिन जिसमें कटहल के बीज को पकाने का अपना ही मज़ा था और कंचों को चुराने का अपना ही खजाना था। हम कैसे स्कूल जाने के कई बहाने बनाया करते थे, जीना चाहते थे एक जीवन, माँ की डांट खाते थे और बाबा की मार, और अगले ही पल माँ के पल्लू से अपने दुलार को बांध लिया करते थे और बाबा की पगड़ी में अपनी शान बताया करते थे। मैं देख रही हूँ, मैं कभी अम्मा के पास जाती हूँ, कभी बाबा के पास जाती हूँ, उनकी पगड़ी ले खुद की पगड़ी बांधने की कोशिश करती हूँ, अपनी शान बढ़ाती हूँ, मूँछों पर ताव देती हूँ और बस जी लेना चाहती हूँ। बचपन में कितने सपने थे ना, जिनमें सबसे बड़ा सपना था बड़े होने का सपना। सोचा था बड़े होंगे तो ये करेंगे, यहाँ जाएंगे, वहाँ जाएंगे, नदियों से बातें करेंगे, आसमान को खूब ताकेंगे, बड़े सपने देखेंगे, कोई बड़ा अफसर बनेंगे। मगर हमें कहाँ मालूम था कि बचपन और जवानी में कितने फासले हैं। मैंने उस रोज़ जो सपना देखा था वो कभी पूरा नहीं हो पाया। मुझे याद आता है वो गांव से शहर तक आने के बीच के रास्ते में मैंने कई बातें की थी। उस आसमान से, चिड़ियों से, बादल से, बरखा से और खुद से। मैंने आते वक्त सोचा कि मैं अपने कंचे ले जाऊं, कटहल के बीज ले जाऊं, वो गिल्ली डंडा की यादें ले जाऊं, मगर मैं कुछ नहीं ला पाई। अचानक मेरे ही एक हिस्से ने जवानी का रूप धरा, मुझसे कहने लगा, चलो चलो, मैं तुम्हें नए सपने दिखाऊंगा, नई उम्मीदों का बांध बनाऊंगा, तुम्हें नए पंखों संग उड़ना सिखाऊंगा। मैं जवानी के होश में खोती जा रही थी और खुद को पाने की एक कोशिश करने के लिए बस आगे बढ़ती जा रही थी।
तब कहाँ मालूम था कि बचपन कितना प्यारा है। जवानी सब छीन लेती है। मेरा ही हिस्सा मुझे पुकार रहा था। मेरा हाथ थाम वो मुझे अपने संग लाने की कोशिश करने लगा और मैं ना चाहते हुए भी उसके संग गांव से शहर की ओर आ गई। शहर ने मुझे सब दिया, अपने नाम को सार्थक करने के भाव दिए, सपने पूरे करने की उम्मीदें दी, नए हौसले दिए। वो कटहल के बीज अब मेरे पास नहीं हैं, उन्हें पकाने का स्वाद अब मेरे ज़ुबान पर नहीं है। मैं नहीं पका पाती अच्छे स्वाद भरे खाने, मगर बुन पाती हूँ कई सपने। आज मुझे अपनी ही याद आ रही है। सामने खड़ी वो बच्ची मुझे अब पुकार रही है। देखो ना, बारिश बंद हो गई है और तुम पूरी तरीके से भीग चुकी हो। मैं जाग गई और देखा, मैंने बारिश से बचने का एक सहारा लिया था, चिड़ियों के घोंसलों का सहारा। और आज मैं भीग चुकी हूँ अपनी पुरानी यादों से। वो बच्ची मेरी हथेलियों को अपनी हथेलियों का साथ देती है और कहती है, चलो चलो, मैं तुम्हें नए सपने दिखाऊंगी, नई नई उम्मीदें पालना बताऊंगी, नए नए हौसलों के साथ उड़ान भरना सिखाऊंगी। चलो, तुम चलोगी ना? मैं ना चाहते हुए भी अपने कदम उसके कदमों से मिला रही हूँ। अपने नाम को सार्थक करने का एक और कदम बढ़ा रही हूँ। मुझे अपनी बहुत याद आती है, बहुत याद आती है। बहुत शुक्रिया।